अगर आपके हेडफोन में एक साइड में कम आवाज आती है और एक साइड में ज्यादा आवाज आती है, तो अपने फोन में एक छोटी सी सेटिंग करने के बाद आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपने फोन की सेटिंग में जाना है, शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी पे टैप कीजिए। उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाइए और फिर से एक्सेसिबिलिटी पर टैप कीजिए। उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आ जाइए। उसके बाद आपको ऑडियो एडजस्टमेंट पर टैप करना है और यहाँ पर आकर आप ऑडियो को एडजस्ट कर सकते हैं। ये नीले कलर का डॉट एक साइड में खिसका हुआ है, आई सेंटर में होना चाहिए। आप इसको खींचकर सेंटर में ले आइए। उसके बाद आपके दोनों साइड के हेडफोन में इक्वल साउंड आएगा।